matter. You're already familiar with the term matter from your earlier classes. Matter के बारे में आपने पहले ही पढ़ा था. Anything which has mass and occupies space is called matter. Matter क्या होता है? जो mass ऑक्यूपाई करता है स्पेस में, उसको बोलते हैं मैटर. ऐसा कोई भी चीज़ जो जिसके पास मास है और स्पेस को ऑक्यूपाई करता है उसको बोलते हैं मैटर. एवरीथिंग अराउंड अर्थ, फॉर एग्जांपल बुक, पेन, पेंसिल, वाटर, एयर, ऑल लिविंग बीइंग्स एक्सेट्रा आर कंपोज्ड ऑफ मैटर्स. हमारे आसपास जो भी चीज़ें हैं, बुक, पेन, पेंसिल, वाटर, पानी, हवा, लिविंग बीइंग, कुछ भी होने दो, सभी चीज़ें जो है नॉन लिविंग होने दो, लिविंग होने दो, मैटर से ही बना हुआ है. You know that they have mass and they occupy space. आप जानते हैं कि हर लिविंग चीज़ और नॉन लिविंग चीज़ें में मास है और उस मास को ऑक्यूपाई कर रहा है स्पेस में. Let us recall the characteristics of the states of matters which you learned in your previous classes. तो इसीलिए मैटर के स्टेट के बारे में कैरेक्टराइज करेंगे जो हमने प्रीवियस क्लासेस से सीखा था. स्टेट्स ऑफ मैटर 1 to 1. You are aware that matter can exist in 3 physical states: solid, liquid and gas. तो फिजिकल स्टेट 3 टाइम में क्लासीफाई होता है: सॉलिड, लिक्विड और गैस. The constituent particles of matter in these 3 things can be represented as shown in figure 1.1. तो मैटर का कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल जो है इन 3 स्टेट्स में रिप्रेजेंट होता है. Particles are held very close to each other in solids in an orderly fashions and there is not much freedom of movement. पार्टिकल जो एक दूसरे से हेल्ड है, एक दूसरे के साथ क्लोज है सॉलिड में, और उन लोग के पास मूवमेंट करने के लिए फ्रीडम नहीं है. इन लिक्विड द पार्टिकल आर क्लोज टू ईच अदर बट दे कैन मूव अराउंड. लिक्विड में पार्टिकल एक दूसरे से क्लोज नहीं रहता ज़्यादा, लेकिन एक दूसरे से क्लोज ही रहते हैं लेकिन मूव हो सकते. However, in gases, the particles are far apart as compared to those present in solids or liquid states and their movement is easy and fast. तो gases में पार्टिकल जो है एक दूसरे से दूर रहता है, प्रेजेंट रहता है, एक दूसरे से दूर रहता है, ठीक है, और मूवमेंट भी फास्ट और इजी रहता है. वैसा नहीं कंपेयरिंग टू सॉलिड और लिक्विड स्टेट्स के जैसा पूरा ऑपोजिट रहता है. बिकॉज ऑफ सच अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल डिफरेंट स्टेट्स ऑफ मैटर एग्जिबिट फॉलोइंग कैरेक्टर. तो इस पार्टिकल का इस तरीके का अलग अलग अरेंजमेंट की होने की वजह से अलग अलग स्टेट्स ऑफ मैटर जो है अपना अपना कैरेक्टर दिखाता है. फर्स्ट, सॉलिड हैव डेफिनेट वॉल्यूम एंड डेफिनेट शेप. सॉलिड के पास डेफिनेट वॉल्यूम है, डेफिनेट शेप्स है. लिक्विड है डेफिनेट वॉल्यूम बट डू नॉट हैव डेफिनेट शेप्स. लिक्विड के पास डेफिनेट वॉल्यूम है लेकिन डेफिनेट शेप नहीं है. दे टेक द शेप ऑफ द कंटेनर इन विच दे आर प्लेस. ठीक है, जिस भी कंटेनर में रखेंगे उस कंटेनर का शेप वो ले लेंगे. Gases have neither definite volume nor definite shapes. They completely occupy the space in the container in which they are placed. Gases के पास ना ही definite shape रहता है, ना ही definite volume रहता है, और जो भी कंटेनर आएगा उनका स्पेस ये ऑक्यूपाई करेगा. These 3 states of matters are interconvertible by changing the conditions of temperature and pressures. तो मैटर का जो तीनों स्टेट्स है वो इंटरकन्वर्टिबल है. किसकी वजह से? टेम्परेचर प्रेशर की वजह से. टेम्परेचर और प्रेशर में अगर चेंजेस आया तो ऑब्वियसली ये जो स्टेट्स ऑफ मैटर है ये भी एक दूसरे के साथ चेंज हो जाएगा. जैसे कि फॉर एग्जांपल सॉलिड का अगर हीट मिला तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा. लिक्विड को हीट मिला तो गैस में कन्वर्ट हो जाएगा. गैस को अगर ठंडा कंडीशन में रखेंगे तो लिक्विड में बदल जाएगा. लिक्विड को ठंडा रखेंगे तो सॉलिड में बदल जाएगा. सबसे बेस्ट एग्जांपल है वाटर, आइस और उसका वेपर.
On heating, a solid usually change to a liquid and the liquid on further heating change to a gas or vapor. अगर सॉलिड को हीट करेंगे तो लिक्विड में बदल जाता है, लिक्विड को हीट करेंगे तो गैस या फिर वेपर में बदल जाता है. In the reverse process, a gas on cooling liquefies to the liquid and the liquid on further cooling freeze to the solids. तो रिवर्स प्रोसेस में गैस जो है ठंडा होकर लिक्विड में बदल देता है, लिक्विड ठंडा होकर सॉलिड में बदल जाता है.